الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم النساء آیت 26 اس آیت کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے اور حل لغات پر بھی بات مکمل ہو گئی تھی اب اس کے جو تفسیری حوالے ہیں ان سے متعلق انشاءاللہ چند باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا سب سے پہلا مسئلہ جو اس اٹھایا گیا ہے اس آیت کے تعلق میں وہ ہے لانڈری سے نکاح کی حوصلہ شکنی اکثر مفسرین اس آیت کا یہی مفہوم سمجھے ہیں کہ اس طرز بیان سے ثابت ہوتا ہے کہ لانڈری سے نکاح کی حوصلہ شکنی کی گئی ہے جن کا ویسے مسلک یہ بھی ہے کہ لانڈری سے تزوج کے حالات جو شادی کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں وہ سلوک روا رکھنا عین اسلام ہے تو پھر یہ دو باتیں عجیب سی لگتی ہیں کہ لانڈری سے بیوی والے تعلقات تو ہر قسم کے روا رکھو حقوق اس کو کوئی نہ دو اور شادی بھی نہ کرو جہاں تک ممکن ہو سکے یہ بات تو بڑی متضاد بات ہے اور بڑے بڑے علماء کی طرف اس قسم کی بات منسوب کرنے سے بھی تعجب ہوتا ہے اس لیے ایک غالباً ان کے دفاع میں یہ بات سوچی جا سکتی ہے کہ ان کے نزدیک یہ اور شخص ہے جو شادی کر رہا ہے اس کی اپنی لونڈی نہیں ہے اور اگر وہ شادی کرے تو جہاں تک ممکن ہو آزاد سے شادی کرے اگر آزاد سے شادی کرنا ممکن نہ ہو تو پھر لونڈی سے کرے یہ ان کا موقف ہے اور اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں کہ لونڈی کم تر ہے درجے کے لحاظ سے آزاد عورت سے اور اس سے شادی سے کئی قسم کے نقصانات پہنچ سکتے ہیں یہ نتیجہ بالکل غلط ہے اور اس آیت سے قطعی طور پر ثابت ہے کہ خدا تعالیٰ لونڈی اور آزاد عورت کے درمیان مرتبے کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں کر رہا اس لیے کچھ اور وجوہات ممکن ہیں اس طرز بیان کی مگر یہ بہرحال غلط ہے میرے نزدیک قطعی طور پر غلط ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لونڈی کے ساتھ نکاح کو ایک ادنا اور ذلیل نکاح سمجھا ہے اور اس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی اولاد کو بھی گھٹیا سمجھا ہے یہ آیت خود ثابت کرے گی کہ یہ بات بالکل غلط ہے لیکن جو بات منسوب ہو گئی اس آیت کی طرف اس پر سلسلہ وار علماء نے کئی قسم کے تبصرے کیے اور ایک معاشرے کی وجہ سے اسے قبول کر بیٹھے حضرت امام راضی جیسا مفکر اور بہت باریک نظر سے دیکھنے والا بھی اسی دھوکے کا شکار ہو گیا کیونکہ آپ نے ورثے میں یہ مضمون نسلاً بعد نسل پایا کہ لونڈیاں حقیر ہیں ان کے ساتھ سب کچھ ہو سکتا ہے ان کے حقوق نہیں ہیں وغیرہ وغیرہ اور جو ان سے اولاد ہوگی وہ بھی نسبتاً گھٹیا ہوگی اس لیے حضرت امام راضی کا یہ جو بھی تبصرہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا یہ ایک غالب معاشرے
कि तभी नतीजे के तौर पर उनसे ये बातें हुई हैं, और बावजूद ज़कावत के, बावजूद गैर मामूली ज़हानत के, वो वक्त के अंधेरे का शिकार हुए हैं। अब इस तमहीद के बाद जो हज़रत इमाम राज़ी के दिफा में दरअसल मैं पेश कर रहा हूँ, क्योंकि बातें अजीब सी हैं जो कर रहे हैं, मगर उस ज़माने की पैदावार थी है। फरमाते हैं, लौंडी से निकाह की हौसला शिकनी, मल्लम जस्तो तैमिन कुम तौलन, ये आयत लिख कर वो कहते हैं अल आयत दालत अला तहज़ीर मिन निकाह अल इमाए व अन्नहु ला यजूज़ुल इक़दामु अलैहि इल्ला इंद ज़ुरूरा। लेकिन चूँकि अरबी पढ़ने और फिर उर्दू तर्जमा पढ़ने में देर लग जाती है, इसलिए मैं सिर्फ इसका तर्जमा जैसा कि पहले करता रहा हूँ, तर्जमा ही पेश करता हूँ। असल अरबी इबारतें भी साथ ही मुंसलिक हैं। ये आयत लौंडियों के साथ निकाह से इज्तनाब पर दलालत करती है, यानी उसकी तहरीस नहीं कर रही, हौसला शिक नहीं कर रही है, जिसका जवाब सिर्फ ज़रूरत के वक्त ही पैदा होता है। जहाँ तक मुमकिन है लौंडी से निकाह से इज्तनाब करो, और अगर करना ही पड़े तो फिर कुरान करीम फरमाता है इन शर्तों के साथ निकाह कर लो। और आगे जो वजूहात बयान फरमाई हैं वो ये हैं, औलाद ग़ुलामी और आज़ादी में अपनी वालदा जैसी होती है, अगर वालदा ग़ुलाम है तो औलाद भी ग़ुलाम होगी। इसी तरह लौंडी से निकाह करने वाले और उसकी औलाद के हक़ में कमी वाक़ होती है। ये वो अकीदा है जो अरब मुआशरे में भी मौजूद था, और यहूद ने ख़ास तौर पर इस तसव्वुर को बहुत तक़वीयत दी है, और लौंडी की औलाद को कमतर और ज़लील तर समझा, और ये समझा कि गोया रूहानी विरसा नहीं पा सकती। इसलिए बहुत ही अहम मसला है, कोई मामूली बात नहीं है। हज़रत इमाम राज़ी हो या कोई और हो, इतनी बड़ी ग़लती का जो मुर्तकब होगा उसे हम किसी सूरत में भी नोटिस लिए बगैर नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इसका बहुत गहरा ताल्लुक तारीख़ इस्लाम से, बल्कि तारीख़ अम्बिया से है। बस इस वजह से मैं जो मसला बयान कर रहा हूँ बहुत ही अहमियत का हामिल मसला है। कहते हैं लौंडी की जो औलाद है वो कमतर होगी, और इससे नुकसान पहुँचेगा शादी करने वाले को, उसको ऐसी औलाद मिलेगी, ऐसी औलाद उसके लिए बाकी रहेगी जो हमेशा दर्जे में कमतर रहेगी। फिर लौंडी का बाहर निकलना और मर्दों से मेल जो लाजिम है, इस तरह बेहिजाबी के बाद बसा औकात व बदी की आदि हो जाती है जो खामदों पर गिरा है। अब एक और नुक्ता ये निकाला गया है कि गोया शादी के बाद भी ये मफहूम इसमें दाखिल है कि मनकूहा भी हो गई, लौंडी भी रही, और बयाकवक्त ये दोनों चीज़ें साथ चल रही हैं, और उसकी वजह से बदी के इर्तिकाब के मौके उससे ज़्यादा मुयस्सर आए। और इसी पर बिना करते हुए, इसी मफरूज़े पर कि गोया बैक वक्त एक औरत शादीशुदा भी हो सकती है और लौंडी भी रह सकती है, कहते हैं आका का हक खावंद के हक़ पर फायक होता है। आका का हक खावंद के हक़ पर फायक होता है। ये मसला कहाँ से निकला, कहाँ दाखिल कर दिया गया, इसका पस मंज़र आपको समझना चाहिए। असल में जंगी कैदियों के वक्त के ताल्लुक़ में ये बयान है कि वो लोग, वो कौम जिसने तुम पर हमला किया और उनके कुछ कैदी हाथ आए, कुछ औरतें हाथ आईं, उनसे वही सलूक करोगे तुम जो वो तुमसे करते अगर तुम पर ग़ालिब आते। और इस वजह से चूँकि उन औरतों के लिए दो ही रास्ते रहते हैं बाकी, या तो उनके जो मालिक हैं या खावंद हैं, या वो सारी कौम हसब दस्तूर फिदिया देकर उनको छुड़ा ले और आज़ाद करा ले, उस सूरत में उन पर किसी किस्म का मुसलमान को कोई हक़ नहीं मिलता। अगर वो छोड़ देते हैं तो वो जो बोझ पड़ा हुआ है उसके ताल्लुक में वो सारी आयात हैं कि उनसे ताल्लुकात हो सकते हैं, खावंद होने के बावजूद वो मोसना नहीं रहीं, क्योंकि जो मोसन एहसान कर में लेने वाला था
उसने जंग के बाद अमलन भी अपने आप को इस लायक नहीं ठहराया कि उसका दायरा हिस्न उसकी बीवी पर जारी रहे, उसको घेरे रहे, उसकी हिफाजत करे। नंबर दो, जब छुड़ाने का वक्त आया तो उसने नहीं छुड़ाया। इसलिए ऐसी औरतों के लिए ये शर्त नहीं है कि अब जब तक कोई तलाक ना दे और इजाज़त ना दे उस वक्त तक उसकी उसका निकाह नहीं हो सकता। और जब तक निकाह नहीं हो सकता उस दरमियानी अरसे में जो जंगी कैदी हैं उनसे ताल्लुकात की इजाज़त मेरे नज़दीक कुरान करीम से साबित है। वो मैं अलग एक बहस उठाऊँगा, बताऊँगा कि कहाँ और क्यों साबित है। सरदस्त ये बताना चाहता हूँ कि ये मसला हज़रत इमाम राज़ी ने जो उठाया है वो उसी पर बिना करते हुए उठाया है कि मालिक का हक खावंद के हक पर फायक होता है। ऐसे खावंद की बात हो रही है जो खावंद नहीं रहा, उससे खींच तान कर मुसलमान उलमा ने यह मसला बना लिया कि हमेशा आम उनकी हालत में भी बैक वक्त एक लौंडी एक मालिक की भी है और खावंद की भी है, और उस सूरत में औलाद किसकी होगी। एक ऐसा खौफनाक मसला है जो इस्लाम के निकाह के निज़ाम से बराह रास्त मुतसादिम है, और औलाद की का तहफ़ और उसके नस्ल की पाकिजगी कि जिस तरह इस्लाम ज़मानतें मुहैया फरमाता है उन सब ज़मानतों को ये पारा पारा कर देता है। इसलिए ये महज उलमा की एक सोच ने दूसरी सोच पैदा की, दूसरी ने तीसरी, यहाँ तक कि वो उनके तसव्वुरात गोया दीन का हिस्सा बनते चले गए नस्लन बाद नस्लन, और इतने कदीम हो गए कि उलमा ने बाद में आने वालों ने ये सोचा भी नहीं कि इनकी कोई बुनियाद है भी कि नहीं, गोया इजमा की शक्ल बन गई, सब लोग यही कहते चले आए, उन्होंने भी वो मान लिया। ये होना एक तबी अमर है और इंसानी फितरत उसको इसको इसी तरह कबूल करती है, सवाए इसके कि कोई झुंझोड़ा जाए और अचानक वही उसे बेदार कर दे। चूँचि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम जो एक अरसे तक हज़रत मसीह की के आसमान पर रफ़ा के कायल रहे, कुरान का इतना गहरा मुतालिया कर रहे थे, उसके बावजूद रहे, जब खुदा ने झंझोड़ा और बताया कि नहीं वो फौत हो चुका है, तो अचानक वो सारी आयात दिखाई देने लगी जिनसे और कोई मतलब निकल सकता ही नहीं था। बस इमाम राजी हों या कोई भी इमाम हों, उनका एक रायजुल वक्त अकीदा से जो नस्ल बाद नस्ल चला आ रहा हो मुतासर हो जाना, ये इंसानी फितरत के बरक्स नहीं, इसके ख़िलाफ़ नहीं है। हाँ, जब कोई ख़ास बात जोड़ती है या कोई नया तकाजा पैदा होता है उस वक्त इंसान फिर असर नौ इन बातों पर नज़रसानी करने पर मजबूर हो जाता है। हज़रत इमाम राज़ी ने जो ये अजीब सी बात की हुई है ये उनकी शान के बिल्कुल ख़िलाफ़ और मुतसादिम दिखाई देती है, मगर मैं उनकी उसका पस मंज़र बता रहा हूँ कि क्यों उनसे ये गलती सरज़द हुई। तो अब ये जो मसला उठाया है हज़रत इमाम राज़ी ने वो ये है, आका का हक खावंद के हक पर फायक होता है, चुनाचे ऐसी बीवी खावंद के लिए आज़ाद औरत की तरह मयस्सर नहीं हो सकती। मुमकिन है किसी वक्त खावंद को उसकी शदीद ज़रूरत हो लेकिन आका की तरफ से पाबंदी और रोकने के सब वो बेबस हो। अब ये ऐसा अजीब व गरीब एक नज़रिया है कि इंसान हैरान हो जाता है कि बड़े बड़े उलमा भी रायजुल वक्त आदात की वजह से उनको अपना बैठे, कि मालिक बहसियत लौंडी के मालिक के उस पर सारे हकूक़ रखता है, और वो लौंडी जो शादी के बाद मोसना बनती है कुरान उसे मोसना के तौर पर बयान कर रहा है, उसके साथ हर किस्म के ताल्लुकात भी जारी रख सकता है और उसका हक फायक है। अगर खावंद चीखें मारे आवाज़ें दे के आओ कभी मेरे पास भी आ जाओ तो खावंद से पूछे बगैर नहीं वो निकल सकती, वरना उस पर हद आ जाएगी हर किस्म की। ये तसव्वुर था जो एक गलत अकीदे ने बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँचा दिया। मुमकिन है, फिर ये फरमाते हैं, एक और अजीब व गरीब मसला जो पैदा हुआ है, जब भी एक गलती करोगे तो उसके नतीजे में 100 गलतियाँ और ज़रूर पैदा होती चली जाएंगी। खिश्त अव्वल अगर टेढ़ी रखोगे तो आसमान तक इमारत टेढ़ी चलती चली जाएगी। मुमकिन है आका को किसी के हाथ लौंडी को किसी के हाथ बेच दे, शादी वहाँ करवा दी, बेचा किसी और को,
देख लिया आपने डॉक्टर साहब, इसलिए इस मामले में ज़रा एहतियात करें। अच्छा, लौंडी का बिकना एक और मसला बनाया हुआ है उलमा ने, लौंडी का बिकना उसकी तलाक है। तलाक का लफ्ज कहीं आया होगा, मुराद ये है कि वो खामंद के तमाम हुकूक से आज़ाद हो जाती है तलाक में। बस मालिक जब बेचता है लौंडी को तो वो मलकियत के हकूक से आज़ाद हो जाती है। इन तलाक़ा का मतलब है आज़ाद हो गया। तो अब वो तलाक़ का तलफ़ लफ्ज जो है वो दोनों जगह इस्तेमाल हो रहा है, आज़ादी के माने में भी और खामंद का बीवी को तलाक देने के माने में भी। तो इन दोनों इस कदरे मुश्तरक की वजह से लफ्ज अब ये मसला बन गया है कि लौंडी का बिकना ही उसकी तलाक है। इसके मुताबिक वो मुतल्लिका अपने खामंद के साथ जाए या इनकार कर दे, यानी उधर वो बिकी, उधर जिस खामंद से शादी हुई थी उसकी तरफ से भी उसकी तलाक हो गई। अब वो क्या करे, वो पहले खामंद की तरफ जाए जिससे उसको तलाक वाकया हो गई है, शादी उसने की, तलाक दूसरे ने दे दी यानी साबिक मालिक ने, और फिर कहते हैं जो लोग ये बात नहीं मानते उनके मुताबिक दूसरा आका उस लौंडी और उसके बच्चे को लेकर कहीं और चला जाए। वो बच्चा जो पहले उसके खामंद का है वो भी दूसरा ले जाएगा, तो ये अमर और भी ज़्यादा तकलीफ दे होगा। कितनी उलझनों में फंस गए हैं बेचारे उलमा। अब एक और मसला भी बनाया हुआ है जो कुरान इस आयत से बिल्कुल मुतसादिम है, लौंडी का महर उसके आका की मलकियत होता है। शादी करके जो लौंडी को देता है वो आका के मिल्कियत होता है। वो आज़ाद औरत के बरक्स ना तो अपने खामद से महर ले सकती है ना ही अज खुद महर से दस्तबरदार हो सकती है। इन वजूहात के बायस अल्लाह ताला ने लौंडी से निकाह की इजाज़त सिर्फ इस्तिस्नाई हालात में दी है। ये बिल्कुल हर पहलू से नाकाबिले कबूल है इमाम राज़ी की राय। एक एक लफ्ज़ इसका रद्द करने के लायक है। उसकी वजह यह है कि कुरान की इज्जत और इस्मत से मुतसादिम अकायद हैं जो विरसे में इन्होंने पाए और उसी तरह बयान कर दिए। और कुरान करीम क्या कहता है, मल्लम यस्तते मिनकुम तौलन यनकहल मोहसनातिल मोमिनाते फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम मिन फतयातिकुमुल मोमिनात। अगर आज़ाद औरतें मैसर ना हों तो फिर पाक दामन आज़ाद औरतें मैसर ना हों तो फिर मोमिन लौंडियों से निकाह करो, वल्लाहु आलमु बीमानकुम और अल्लाह तुम्हारे ईमानों को ज़्यादा जानता है, बाज़ुकुम मिन बाज़ तुम में से बाज़ में से हैं। इस तर्ज बयान से तमाम उलमा इमाम राज़ी समेत इस बात पर मुत्तफिक हो जाते हैं, यहाँ खुदा ताला ने आज़ाद और ग़ुलाम की तफरीक उड़ा दी है। और ईमान किसका कैसा है, उसने किसको क्या मर्तबा दिया, इसका फैसला अल्लाह कर सकता है। इसलिए ये कहना कि मोमिन लौंडी से आज़ाद मोमिना बेहतर है, इसकी तरदीद फरमा दी है कुरान करीम ने, और इस पर उलमा मुत्तफिक हैं। इस आयत का यही मंतूक है, यही मफहूम है कि अल्लाह ताला ईमान की हालत का फ़ैसला करने वाला है, तुम नहीं हो। इसलिए अगर मोमिना है तो अल्लाह ही बेहतर जानता है कि ये मोमिना बेहतर है जो लौंडी है या आज़ाद मोमिना बेहतर है। बाज़ों को में बाज़ अब तुम एक ही हो चुके हो। और इस आयत का ज़िक्र करते हुए उलमा ये लिखते हैं कि इशारा आदम की औलाद का एक होना है, एक होने की तरफ है, यानी तुम एक दूसरे से पैदा हुए हो और असल तुम्हारी एक ही है यानी आदम की। इसलिए लौंडी और आज़ाद औरत का फ़र्क नहीं रहा बाकी। फिर फरमाया फ़न के हुन्ना बे अहले हिन बेजने अहले हिन्ना, लाजमन जो किसी की मलकियत में हो वो वली होता है और इसका बाप बेटी का वली होता है। तो फरमाया उसके उनके इज़्ज़त से शादी करो, ये नहीं कि वो लौंडी किसी की हो और तुम बाहर ही बाहर शादी रचा लो। और ये इसलिए नहीं मुमकिन कि फिर दो तकाज़ों का तसादम हो जाएगा,
मलकियत का तकाजा और शादी के नतीजे में खामन के हकूक़ का तकाजा। तो इसलिए वली की इजाज़त तो लाजिम है, और ये बता भी ये बात भी बता रही है कि एक वक्त में दोनों तकाजे कायम नहीं रहेंगे। जब अपनी मर्ज़ी से वली ने इजाज़त दे दी तो उसके तमाम मलकियत के तकाजे ख़त्म हो गए, अब वो अपने खामन की हो जाएगी। यहाँ तक कि शादीशुदा मोहसिना औरत, आज़ाद औरत, जिसको बाप खुद इजाज़त दे देता है खामन की हो जाए, उसके बाद बाप का उसमें कोई हक़ नहीं रहता सिवाय उन हकूक़ के जो एहसान के हकूक़ हैं, जो हर औलाद के अपने माँ बाप के लिए हैं, उनके सिवा उसके हकूक़ खामन के हो जाते हैं, उसकी मर्ज़ी पे चलती है। बाप को दखल अंदाजी का भी हक़ नहीं है। हाँ, आपस में इफ़ाम तफ़ीम से अगर कोई समझौते हों तो ये अलग मसला है, लेकिन बाप को शरण कानूनन उस बेटी के मामलात में दखल अंदाजी का हक़ नहीं जिसे वो इजाज़त के साथ किसी के साथ निकाह कर दे जिसका। बस ये वो मज़मून है। फरमाया फन के हुन्ना बे अहले हिन्ना बेजने अहले हिन्ना व आतू हुन्ना उजूरा हुन्ना, उनको उनके अजूर दो। ये कहाँ लिखा है कि उनके मालकों को जो उनके वली हैं उनको उनके अजूर दो? उनके अजूर उनको दो, उन औरतों को। वली को अजर देने का तो कोई जिक्र ही कोई नहीं शायद में। बस चूँकि प्री कंसीव्ड आइडियाज, पहले से सोची समझी हुई बातें हैं, उसकी रोशनी में आयतें जब हल की जाती हैं तो वही गालिब आ जाती हैं जो जहन पर पहले से आ गई हैं। मोहसनातिन गैर मुसाफिहातिन, वो मोहसनात कैसे रहेंगी अगर पहले मालिक की भी रहें? मोहसनात यहाँ खामंद के अकद में आकर उनके कला बंद होने की तरफ इशारा करता है। अब वो खावन के हिफाजत की हिफाजत में उसके हकूक़ के दायरे में कलाबंद हो गई हैं, अब मजाल नहीं पहले मालिक की कि वो इन मामलात में दखल अंदाजी करें। फिर आगे बाकी वो दूसरा मज़मून पहले इस आयत के ताल्लुक़ में बयान किया, मगर यहाँ ये है बुनियादी बात कि कुरान की आयत बिल्कुल क़त्ई और वाज़ह है। लौंडी हो या गैर लौंडी हो, जब वो शादी कर लेती है तो खावंद के हिस्न में दाखिल हो जाती है और उसकी हिफाजत में आ जाती है, उसकी अमानत बन जाती है। फिर किसी दूसरे का हक़ नहीं रहता कि उसको किसी पहलू से भी अपनाने की कोशिश करे, यानी उसके जो ज़ाहरी हकूक़ शरीयत ने मुकर्रर किए हैं उन पर डाका डाले। समझ गए? इसी मज़मून को दूसरे अइम्मा ने भी मुख्तलिफ रंग में उठाया है। मालिक लौंडी और ग़ुलाम का वली होता है, इस वली के होने के नतीजे में फिर आगे क्या क्या आगे बातें चल पड़ती हैं। तो बैक वक्त दोहरी मलकियत के तसव्वुर में जो तसादुम पैदा करता है, और क़ुरान करीम इसको फसाद करार देता है। फरमाया अगर खुदा के सिवा कोई और आलिया होता जिसने ज़मीन पैदा की होती उसके मालिकाना हकूक होते, तो हर अपने अपने हक अपना अपना हक लेकर उड़ दौड़ पड़ता और सारी कायनात में फसाद बरपा हो जाता। बस क़ुरान करीम का जो फसादात का फसाद का तसव्वुर है वो इस दोहरी मलकियत से वाबस्ता है और इसे हरगिज़ अलग नहीं किया जा सकता। जो निज़ाम क़ुरानी निज़ाम जो फसाद का ऐसा दुश्मन हो कि उसे खुदा की वहदानियत के दलील के तौर पर पेश करे कि मालिक अगर और हों तो फिर लाजमन फसाद का हक हो जाता है, और फसाद के सिवा कोई और नतीजा निकल ही नहीं सकता। तो हर घर में फसाद डाल देगा क़ुरान करीम कि दो मालिक इकट्ठे हो जाएँ और फिर आपस में लड़ें या ना लड़ें तो एक का हक दूसरा तलफ करता चला जाए, ये तो हो ही नहीं सकता। अल्लामा अबू अली अत-तबरसी कहते हैं कि अल-मोहसनात से मुराद आज़ाद औरतें हैं। ये तो खैर पहले बहस हो चुकी है। अइम्मा शिया जो हैं वो उनकी
राय इमाम मोहम्मद बाकिर वफ़ेरानहु से ये मरवी है ये वही हैं गालबन जिनको बारहा मुता के ताल्लुक में कोट किया जाता है जिनकी तरफ हवाला दिया जाता है इमाम बाकिर वही है ना इनका दूसरा नाम क्या है एक इमाम बाकिर के लकब से मशहूर नहीं नहीं वो नहीं वो तो दूसरे इमाम नहीं है वो ये तो इमाम है ना इमाम बाकिर का एक और अबू जाफर जाफर सादिक भी कहते हैं हाँ अबू जाफर मोहम्मद ये मैं कह रहा हूँ इमाम जाफर सादिक के वालिद हैं अबू जाफर कहलाते हैं चेक कर लेना अबू जाफर मोहम्मद बाकिर इमाम बाकिर के नाम से मशहूर हैं ज़्यादातर इनसे दरख्वास्त किया कि आया वो लौंडी से अक़द कर ले फरमाया नहीं सिवाय इसके कि उसे इस्तरार हो और जनाब इमाम जाफर सादिक से ये मनकूल है कि आजकल किसी मर्द आज़ाद को किसी लौंडी से अक़द करने की ज़रूरत नहीं है गालबन मुता की तरफ इशारा होगा वरना किसी ज़माने में ज़रूरत क्यों नहीं है लेकिन जो दलील आगे दी है वो मुता की नहीं किसी और बात की दे रहे हैं तौल से मुराद मेहर है वो कहते हैं और आजकल हाँ ये है दलील और आजकल आज़ाद औरत का मेहर लौंडी के मेहर के बराबर ये उससे भी कम है एक ऐसा ज़माना भी आ गया जबकि लौंडी के का मेहर आज़ाद औरत के मेहर से बढ़ गया इन बात सूरतों में बढ़ जाता था तो फिर वो मसला तो ज़रूरत ही नहीं पेश आती पैसे बचाने की खातिर लौंडी से शादी करे आदमी अब सवाल यह है कि वो जो शादी की ज़रूरतें हैं उनमें सिर्फ गोया इसी को पेश नज़र रख लिया कि पैसे कितने हैं आज़ाद और गैर आज़ाद में दूसरी बातों में भी तो फ़र्क हुआ करता है बाज़ लौंडियाँ तारीख में साबित है वो शहजादियाँ बनी वो मलका बनी उनको खुदा ने ऐसी गैर मवली फरासत अता फरमाई थी ऐसा हुस्न बख्शा था कि उनके मुकाबले पर बादशाह की नज़र में कोई आज़ाद नहीं ठहरी तो ये जो फुकहा हैं ये तौल के नीचे आकर सिर्फ माल दौलत के चक्कर में फंस गए हैं और ये दलील बना देते हैं कि वो चूँकि आज़ाद मिल सकती है जैसे भेड़ बकरी की तिजारत हो जो सस्ती बकरी मिलती है तो महंगी बकरी लेने की क्या ज़रूरत है अगर बकरियाँ एक ही किस्म की हैं औरतों में बहुत बहुत फ़र्क होता है कुरान करीम फरमाता है रसूल सल्लम के हवाले से फरमाता है कि अगर किसी का हुस्न तुझे बहुत बहाए या तुम्हें गैर मामूली तौर पर किसी को औरत का हुस्न दूसरे से बेहतर नज़र आए तो तब भी ये जो शरीयत का मसला इससे इनहराफ नहीं करना तो फिर रसूल सल्लम फरमाते हैं किसी को देखो तो उसके हुस्न पर ज़्यादा ज़ोर ना दो उसकी नेकी और दीन पर ज़ोर दो तो हुस्न के बाद फिर दीन है यानी उसमें हुस्न खुल्क है मिजाज है ज़हानत है तर्ज गुफ्तगु है इन सब बातों में बसा अवकात लौंडियाँ इतनी ज़्यादा मुअद्दब होती हैं उनकी तरबियत की जाती है मुअद्दब इन मानों में कि अदब सिखाया जाता है उनको और एक ज़माने में रिवाज था कि लौंडियों को बहुत चोटी के अहले इल्म जिनमें शुरा भी थे और लिखने वाले भी थे नसर लिखने वाले भी और उलूम के माहिर वो हर किस्म के इल्म से आरास्ता किया करते थे यहाँ तक कि लौंडियाँ अपने उलूम की वजह से गैर मामूली कीमत पाती थीं अपने हुस्न खुल्क की वजह से अपनी हाजिर जवाबी की वजह से तो ये सारे अमूर हैं जो कुदरतन फितरतन तारीख का हिस्सा बन चुके हैं इंसानी फितरत का जूज होने की वजह से तारीख में दिखाई देते हैं तो इस आयत के ताल्लुक में सिर्फ पैसे की बहस छेड़ देना ये मैं बताना चाहता हूँ एक बिल्कुल लग़व बात है और तौल में जो वसीतर माने हैं वो आएंगे और दरअसल
ब्याह शादी के मामलात में ईमान की शर्त के साथ ईमान के ताबे ये सारी बातें आ जाती हैं, और अल्लाह बेहतर जानता है कि ईमान किसका ऊंचा है, क्योंकि खुदा ताला ने ईमान को अमल से ऐसा जोड़ा है कि जितना आला ईमान होगा उतना ही अमल खूबसूरत होता चला जाएगा। इस माने में लफ्ज़ ईमान को यहाँ पढ़ना चाहिए कि आज़ाद का ईमान और लौंडी का ईमान ये बज़ाहिर कदर मुश्तरक हैं, लेकिन महज ज़ाहरी ईमान की बात अल्लाह ताला नहीं कर रहा। अल्लाह ताला जानता है कि ईमान ईमान में फ़र्क है। जहाँ तक मर्तबे का ताल्लुक है, बाज़ों को में बाज़ तुम में से कोई ना कोई किसी की तरह मंसूब होता है, इसमें कोई अहमियत नहीं है। हाँ, ईमान किसका कितना जलाप आ गया है, कितना तरक्की कर गया है, उसने अख़लाक को कैसा कैसा हुस्न बख्शा है, ये मसला है जो ज़ेर नज़र होना चाहिए। बस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये फरमाया कि दीन को अहमियत दो, वहाँ आज़ादी और ग़ुलामी की बहस ही नहीं छेड़ी। फरमाया दीन को अहमियत दो, हस्ब नसब की तरफ ना जाओ, दूसरी बातें ना देखो। तो दीन के ताल्लुक में मैं लोगों को जो मुझसे बात पूछते हैं ये समझाता हूँ ख़ुदों के दावत के ज़रिए भी कि दीन का लफ्ज़ वसी मज़मून है, इसमें हुस्न खुल्क दाखिल है, क्योंकि खुल्क के सिवा दीन बनता ही नहीं। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की बुलंदी आपके खुल्क की बुलंदी पर मुनहसर थी। जितना बुलंद अखलाक पर कदम रखा उतना ही ऊंचा दीन। बस दीन में अखलाक हसना शामिल हैं और ईमान और जो इबादतें हैं वो लाजमन इसका हिस्सा हैं, मगर अखलाक को नज़रअंदाज करके महज इबादत पर जाना दीन नहीं है, क्योंकि अगर इबादत सच्ची है तो अखलाक ज़रूर अच्छे होंगे। इस पहलू से इस आयत को समझना चाहिए। मेरे नज़दीक बड़ी वाज़ह बात है, ईमान का जिक्र करते ही फरमाया वल्लाहु आलम हो बे ईमान कुम बाज़ुकुम मिन बाज़ फ़नकिहूहुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना। अब निकाह जो हो गया है तो दूसरी मलकियत अलज़म हो जाती है, उसका कोई हिस्सा बाकी नहीं रहता। बस शिया मुफस्सिरीन ने भी इस तसव्वुर में मुब्तला होकर अजीब व गरीब मसाइल घड़ लिए। कहते हैं कि आज़ाद औरत के होते लौंडी से अक़द बातिल है। ये जो मसला है बातिल है, ये तो बहुत दूर तक असरअंदाज होगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पहले से शादीशुदा थे और वो लौंडी से जो शादी हुई है वो उसके बाद हुई है, तो वो बातिल हो गया। और उसके अलावा हज़रत याकूब की दो बीवियों ने अपनी अपनी लौंडियाँ खुद पेश की और उनसे बाकायदा अक़द हुआ है, फिर तो उनकी सारी औलाद फिर आगे बातिल हो जाती है, और ये मामला बहुत ही लंबा होता चला जाता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस मज़मून को ख़ास अहमियत देनी ज़रूरी है और खूब अच्छी तरह ये और लौंडियों से ब्याह शादी का मसला हल हो जाना चाहिए। एक दफ़ा पूछना ये कहते हैं कि बातिल है सिवाय इसके कि औरत इजाज़त दे। ये इजाज़त देकर गालबन उन्होंने वो निकाल ली है मसला, अंबिया को बचाने की कोशिश की है, मगर शादी में दूसरी शादी के लिए वो लौंडी से हो या किसी और से पहली बीवी की इजाज़त की कहीं कोई शर्त कुरान में नहीं मिलती। इसलिए इन्होंने गालबन पुराने अंबिया की इस्मत की हिफाजत की खातिर ये बात दाखिल कर ली है, लेकिन सनद कोई नहीं, इसकी कहीं भी सनद नहीं है। वहाँ इजाज़त का ज़िक्र नहीं मिलता बाइबल में, कहीं भी ये ज़िक्र नहीं मिलता कि हज़रत इब्राहीम ने या हज़रत याकूब ने बीवी से इजाज़त मांगी थी, बीवी ने बतौर हदिया पेश की हैं। अब यहाँ इजाज़त का मफहूम कहाँ से आ गया? इजाज़त देना ज़रूरी नहीं है। अगर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शादी करना चाहते तो इजाज़त का मफहूम सिर्फ दूसरी शादी के ताल्लुक में नहीं है, बल्कि मलकियत के ताल्लुक में है, और वो कुरान करीम में यहाँ लिखा हुआ है जो उसका वली है वो बीवी होना ज़रूरी नहीं। इसलिए दो जगह जो मसाइल को गड़मट कर दिया गया, इनकी गुंजलें खोलना ज़रूरी है।
इजाज़त तो है लेकिन वली की इजाज़त। अगर ये इत्तेफाक हो कि बीवी ही वली हो तो फिर बतौर वली के उससे इजाज़त लेना है, ना कि ये शर्त कि पहली बीवी की इजाज़त ज़रूरी हो। ये गड़बड़ करने की वजह से इन्होंने बिल्कुल एक गलत इस्तेमाल कर लिया। वो कहते हैं कि पहली बीवी की तब भी इजाज़त शर्त है अगर लॉन्ड्री किसी और की हो। ये मैं दिखा रहा हूँ आपको कि इसकी कोई सनद नहीं और कोई बुनियाद नहीं है। फिर फरमाते हैं अगर इस तरह इजाज़त के बावजूद, इजाज़त की वजह से एक आज़ाद औरत भी मनकुआ हो और एक लॉन्ड्री भी मनकुआ हो, तो आज़ाद औरत के दो दिन हैं और लॉन्ड्री का एक दिन। दो बारियां आज़ाद की, एक बारी लॉन्ड्री। सैयद मकबूल अहमद साहब दहलवी कुरान मजीद मुतरजम में ये लिखते हैं। एक और मसला भी उठा लिया गया है और वो हज़रत इमाम राज़ी की तरफ से उठाया गया इसी ताल्लुक़ में। ये वो हो चुका है ना, ये टाइक्रिप से ताल्लुक था। अच्छा, किताबिया से निकाह मना है। हज़रत इमाम राज़ी के नज़दीक जो ईसाई औरत है उसको अहले किताब की औरतों से जो निकाह की इजाज़त कुरान करीम में मिलती है वो उस पर इतलाक़ नहीं पाती क्योंकि वो मुशरिका है। अब ये एक अलग बहस है और बड़ी लंबी बहस है, पहले मैं इसका ज़िक्र कर भी चुका हूँ। कुरान करीम ने उस शिर्क को जो अमलन दाखिल हो गया है उसकी ऐसा बिना नहीं बनाया ब्याह शादी की रोक के सिलसिले में, बल्कि जो असल अकीदा था अंबिया का जो किताब से वाबस्ता थे उनको ही बिना बनाया है, उन अकायद को। चुनाचे उस किताब की तरफ मंसूब होने वालों में अगर शिरक राह पा चुका हो तो उनको मुशरिकीन नहीं करार दिया जा सकता। अगर ये मसला, ये दलाइल मान लिए जाएँ एक दफ़ा, तो इस्लाम में भी बहुत बड़ा रखना और फतूर पैदा हो जाएगा मुसलमानों के अंदर, क्योंकि यहाँ बकसरत मुसलमानों में ऐसे फ़िरक़े हैं और करोड़ा उनके मानने वाले हैं जो अमलन वाज़ शिर्क करते हैं। मरे हुए पीरों को पूछते, उनकी रूहों से दुआएं मांगते, दरख्तों पे टलियां लटकाते, और कोई नज़ले का पीर है, कोई टाइफाइड का पीर है, हर किस्म की बीमारियों के, कोई बच्चे देने वाला है, कोई लड़के अदा करने वाला है। बाद उन्हें टेलीफोन रबते किए हैं अल्लाह ताला के साथ और बाकायदा वो टेलीफोन पे बात करके बताते हैं कि क्या है। मैंने आपको बताया था पिछली दफ़ा, ये हमारे एक अहमदी खातून हैं जिन्होंने मुझे बताया लाहौर की, वो काफ़ी अच्छे ऊँचे तबके में, आना जाना उनका बड़ी पुराना उनका मुरवजा है, यानी हर किस्म के गैर अहमदी बुलंद तबके में उनका आना जाना, वो एक दूसरे को पसंद करती हैं उनकी ख्वातीन। तो एक दफ़ा एक बहुत ऊँचे तबके की, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, खातून उनको कहने लगी कि मैं अपने पीर साहब के पास जा रही हूँ तो बच्चे के मतलब दरख्वास्त करनी है, चलना है तुमने भी साथ? उन्होंने कहा हाँ चलो, मैं भी देखूँ क्या होता है। तो जो वाकया उन्होंने देखा वो ये था कि उन्होंने पीर जी से कहा कि पीर साहब वो कुछ बेटा नहीं हो रहा मेरे या बेटी के, जिसका भी था, तो उसके मतलब कुछ बात करें अल्लाह ताला से कि बेटा बेटा मिलता है कि नहीं। तो हाथ चूँ करके फ़ोन अल्लाह ताला से, क्यों अल्लाह जी? हाँ अल्लाह, मैं पीर फलां बोल रहा हूँ, अस्सलाम वालेकुम। मुंडा शुंडा है कोई ऊपर ही नहीं? अच्छा, मुंडे मौके। कहते हंसी बर्दाश्त करना मुश्किल, और जहालत इतनी है ये तालीम याफ्ता तबका जो बड़े बड़े आला उद्यों तक पहुंचता है, उनकी तालीम याफ्ता बीवियाँ जो बारहा अमेरिका लंदन दौड़ी फिरती हैं, उनकी जहालत का ये हाल है। फिर उसने कुछ और दरख्वास्त की कि अच्छा फिर यूँ किया जाए,
तो अच्छा फिर कुछ बनाओ, फिर कुछ अलमिया कुछ करो कुछ है। तो इस किस्म की हरकतें जहाँ राइज हों उसको कोई मुवाहिद कौम कैसे कह सकता है? मुशरिकों में भी कुछ थोड़ी अकल बाकी थी, या तो अकल का कोई शायबा तक बाकी नहीं रहा, हद से ज़्यादा शिर्क की जहालत फैल गई है। लेकिन निकाह जायज़ है इसलिए कि किताब शिर्क से पाक है, जिस तालीम से वो वाबस्ता हैं वो अल किताब है जो खुदा ताला ने नाजिल फरमाई और सबसे कामिल किताब। तो बाज़ दफ़ा किताब की बरकत से उसकी तरह मंसूब होने के नतीजे में जो माशरती मसाइल हैं उनमें ज़्यादा सख्ती नहीं की जाती, लेकिन जो नसीहत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अपनी जगह कायम है। इसलिए जो मुझसे पूछता है मैं कहता हूँ कि सिर्फ एक बात नहीं है, यहाँ ये मुराद है कि अगर तुम कर लो तो खुदा के नज़दीक वो हराम नहीं होगा, लेकिन खुदा के नज़दीक जो गंदे खाने हैं जिनसे बीमारियाँ पैदा होती हैं और वो हलाल हैं, उनके मुतलिक तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम खाओगे जिसके बाद टाइफाइड हो जाए, जिसके बाद और बीमारियाँ लग जाएं, तो ये मसला दूसरा है। इसमें आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ इरशाद है कि दीन को ज़रूर देखना वरना तुम मारे जाओगे और बहुत बड़ा नुकसान उठाओगे। बस ब्याह शादी के ताल्लुक में किताबिया या गैर किताबिया की बहस से बहुत ज़्यादा अहम औरत का दीन है। बाद हिंदू औरतें हैं जो अभी मुसलमान नहीं होती मगर वो कतियत के साथ ये फैसला करती हैं कि हम मुवाहिद हैं, हमारा शिर्क से कोई ताल्लुक़ नहीं, और कलमा पढ़ के मुसलमान भी नहीं हुई। मेरे नज़दीक वो भी तौहीद की वजह से बरकत से वो इस लायक हो जाती हैं कि उनके साथ अक़द किया जा सके, और वो अक़द की खातिर नहीं करती। मुझे ख़त मिलते रहते हैं, बहुत सी ऐसी हिंदू ख़वातीन हैं जो अल्लाह ताला के फजल के साथ अब MTA के ज़रिए हमसे रابطہ कायम कर चुकी हैं, और उनके ख़त आते हैं कि हम अपने माँ बाप के शिर्क से बिल्कुल बेजार हैं, हमारे हालात ऐसे हैं कि हम मजबूर हैं अभी खुलकर इस्लाम से ताल्लुक़ नहीं कायम कर सकते, मगर दुआ में याद रखें हम मुवाहिद हैं। तो मैं ये बता रहा हूँ कि ये जो तौहीद और शिर्क का मामला है ये बाज़ दफ़ा ज़रूरी नहीं रहता कि मज़हब के नाम के साथ उसी तरह वाबस्ता रहे। मुवाहिद मज़ाहिब हैं उनमें मुशरिक पैदा हो जाते हैं, मुशरिक मज़ाहिब हैं उनमें मुवाहिद पैदा हो जाते हैं, और इसी तरह अल्लाह रात से दिन और दिन से रात निकालता रहता है। अलामा अबू उबैदुल्ला अल-क़ुरतुबी ने इसी आयत के मुतालिया से तफ़सीर अल-क़ुरतुबी में बिल्कुल बरक्स मज़मून पैदा किया है, समझा है जो हज़रत इमाम राज़ी ने समझा। वो कहते हैं वल्लाहु आलम बे ईमानिकुम से मुराद ये है कि अल्लाह ताला तुम्हारे तमाम उमूर के ज़ाहिर व बातिन से बाखबर है, बाखबर है। तुम सब आदम की औलाद हो, तुम में से जो ज़्यादा मुत्तकी है वही अल्लाह ताला के नज़दीक ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ है। ये बिल्कुल दुरुस्त है, यही बात जो है वो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ आपके सामने। तुम में से जो ज़्यादा मुत्तकी है वही ज़्यादा मुअज़्ज़ज़, बस इंदर ज़रूरत लौंडियों से शादी पर आर ना महसूस करो, खा उसे क़ैद में आए थोड़ा ही अर्सा हुआ हो या ये नक़ायस हों। इन अल्फाज में तंबीह है कि बसा औक़ात एक लौंडी का ईमान आज़ाद औरतों के ईमान से अफजल होता है। और ख़ुद हज़रत इमाम राज़ी इस मौके पर आकर सच्ची बात जो कुरान की ऐन मर्ज़ी के मुताबिक है वो कर जाते हैं। बाज़ुकुम मिन बाज़ वालम अन्नल हिकमत फ़ी ज़िक्र हाज़िहिल कलिमत अन्नल अरब कानू यफ़्तख़िरूना बिल अंसार। इस बयान में हिकमत यह है कि अहले अरब हसब नसब पर फ़ख्र किया करते थे। यहाँ ज़िक्र की गरज यह है कि खुदा ताला ऐसी बात की तरफ कोई तवज्जो नहीं फरमाता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाहिलियत में तीन उमूर राइज थे, नसब पर तान करना, हसब पर फ़ख्र करना, सितारों से फाल लेते हुए बारिश की दुआ मांगना, और लोग कबूल इस्लाम के बाद भी उन्हें तर्क नहीं करते थे। जाहिलियत में लोग इब्नुल हजीन, वो बच्चा जिसका वालिद आज़ाद और वालदा लौंडी हो, को हकारत की नज़र से देखते थे। चुनाचे अल्लाह ताला ने अहले जाहिलियत के अखलाक पर बतौर जजर के ये इरशाद फरमाया। जो दलील कायम की थी उसे खुद तोड़ भी दिया बिल्कुल खुलकर कि लौंडी का जो बच्चा होगा वो जलील नहीं होगा, वो अदना नहीं होगा, किसी पहलू से भी
उससे तहकीर का सलूक नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस आयत का मंतूक या मफहूम यह है कि जाहिलियत की तमाम मुशरिकाना बातें ख़त्म हैं और कोई इबन हजीम अब वो नहीं रहा जो तुम समझा करते थे। वो कहाँ हैं जो हज़रत मारिया क़िब्तिया के ताल्लुक में, जो मैं इसकी ख़ास अहमियत आपके सामने बयान कर रहा था, हज़रत इब्राहिम के हवाले से मुख्तसर बयान की। इस मसले को समझना बेहद ज़रूरी है, अहम तरीन मसाइल में से एक ये भी है, और सबसे बढ़कर यह कि हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ में इसका सही मफहूम समझे बग़ैर आ हज़ूर की शान में गुस्ताखी होगी। और अलावा अज़ीम एक बहुत ही आला मार्फत का नुक्ता जो इस मज़मून के ताल्लुक़ में और रसूल सल्लम की ज़िंदगी के हालात से हमारे हाथ आता है, वो हाथ से जाता रहेगा। पहले तो फतह मक्का के मौके पर आपका जो आखिरी खिताब है हजरतुल विदा, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु सद्दक वादहु व नसर अब्दहु हजम अल अहज़ाब वहदहु, सुनो कि तमाम मफाखिर, तमाम इंतकामात और खून बहा सब मेरे कदमों के नीचे हैं, मैं रौंदता हूँ इनको। ए कौम कुरैश, अब जाहिलियत का गुरूर और नसब का इफ्तखार खुदा ने मिटा दिया। तमाम लोग आदम की नस्ल से हैं और आदम मिट्टी से बने हैं। यह है बाज़ कौम बाज़ का मफहूम, जिसको रसूल सल्लम ने आखिरी खुतबे में खूब वाज़ करके खोल कर बयान फरमा दिया। फिर कुरान करीम की यह आयत फरमाई, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़कर व उन्था व जालनाकुम शुउबन व कबाइल लितअरफू इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम इन्नल्लाहा अलीमुल खबीर। ये रसूल सल्लम ने इस आयत की तिलावत फरमाई, ए बनी नौ इंसान, ए बनी आदम या ए इंसानों, इन्ना खलकनाकुम, हमने तुम्हें पैदा किया फरमाया मिन ज़करिम व उनसा, मर्द और औरत से, व जालनाकुम शुउबन व कबाइला, और तुम्हें मुख्तलिफ शुउब और कबाइल यानी छोटे ग्रोहों और बड़े कबायली ग्रोहों में बांट दिया, ले तारफ़ हूँ ताकि एक दूसरे को पहचान सको, इन अक्रमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, ये कानून अब हमेशा के लिए जारी रहेगा, हमेशा से था और जारी रहेगा कि अल्लाह के नज़दीक मुअज़्ज़ज़ सिर्फ़ वो है जो खुदा का ज़्यादा तक़वा इख्तियार करता है। इन्नल्लाह अलीमुल ख़बीर, यकीन अल्लाह ताला बहुत जानने वाला और बाखबर है। अब हज़रत मारिया आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िब्तिया कहलाती है, हज़रत मारिया क़िब्तिया की एक लौंडी थी, और हज़रत इब्राहिम जो एक ही बेटा पैदा हुआ और कुछ अर्से ज़िंदा रहा, हज़रत मारिया के बतन से हुआ है। इसलिए मैं कह रहा था इस मसले की बहुत गैरमामूली अहमियत है। उसके बाद किसी मुफस्सिर को ये भी नहीं देता ये कहना कि लौंडी से इसलिए शादी की हौसला शिकनी की जा रही है कि उसके नतीजे में जो औलाद होगी वो दागदार होगी, समझे हैं। हज़रत मारिया क़िब्तिया आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लौंडी थी, और ये बात साबित नहीं है कि आपका निकाह हुआ और उसके नतीजे में वो आज़ाद हुई, या बेटे की पैदाइश की वजह से वो आज़ाद हुई, क्योंकि ये दूसरा हुक्म भी इस्लाम का मुसलमा है कि अगर लौंडी के बतन से कोई औलाद हो जाए तो लौंडी फिर लौंडी नहीं रहती, वो आज़ाद औरत की तरह बराबर की बीवी बनकर उसके हकदार हो जाती है। बस पहला ताल्लुक खुदा की उस वादे तालीम से था जो कुरान करीम ने खोल कर दी कि अगर तुम्हारे पास कोई मामला का तमानुकुम वाला मज़मून हो, और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तल्लुक़ में बतौर ख़ास ये भी फरमाया कि हिबा करना
भी इसमें दाखिल हो जाएगा। कोई खुद हिबा करे तो फिर निकाह करना चाहो तो उसकी इजाज़त है, उस पर फिर शादी तदुद अज़वाज का मसला पैदा नहीं होगा। लेकिन जो कुछ भी है, हमें यकीन तो नहीं लेकिन गालिब बहुत यही है बात कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उससे निकाह इन मानों में हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस तरह निकाह पढ़ना ज़रूरी नहीं था जिस तरह आम रोज़मर्रा के हालात में निकाह पढ़ा जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी ऐसा कोई निकाह साबित नहीं, हज़रत याकूब का भी कोई ऐसा निकाह साबित नहीं। बस एक नबी जो अपने ज़माने का शहीद और शाहिद होता है और वो ब्याह शादी के अहकाम जारी फरमाता और फिर उन पर अमल करके दिखाता है, उसका ये फैसला कर लेना कि ये मेरी बीवी है और खुलम खुला फैसला हो और आमद व नास के सामने वो खुल गया हो, उसमें कोई मख्फी बात ना हो और अल्लाह की मर्ज़ी के ताबे हो, मेरे नज़दीक इसके बाद किसी रस्मी निकाह की ज़रूरत नहीं है। ये मेरा ज़ाती ज़ौकी मसला समझें, मगर मैं अपने तौर पर इस पर कामिल यकीन रखता हूँ कि एक नबी के लिए मुरवजा तरीक को इख्तियार करते हुए निकाह करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वो तो ख़ुद खुदा ताला की हदायत की उसकी नज़र के सामने पलता है और लोगों पर निगरान होता है, वो आप ऐसी गलती कर ही नहीं सकता और कोई भी मख्फी ताल्लुक नहीं रखता, जो असल निकाह की रूह है। मुआशरे में खुलम खुला एक फैसला करता है और फिर सारा मुआशरा उसे कबूल करता है, इसलिए वो छुप कर दोस्ती बनाने वाला मजमून नबी के पर इतलाक़ ही नहीं पाता। बहरहाल एक बात उलमा से साबित है, जैसे कि मौलाना शिबली नुमानी ने खूब तहकीक के बाद सीरत नबी में लिखा है कि हज़रत मारिया क़िब्तिया से आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह यकीनी तौर पर साबित नहीं है, मगर हम उम्मीद रखते हैं, हमारा गुमान गालिब यही है कि आपने निकाह पढ़ा होगा। ये है हज़रत मारिया क़िब्तिया के साथ ताल्लुक का मज़मून। आगे है, ये थी कौन हज़रत मारिया क़िब्तिया? दरअसल एक मिस्री शहज़ादी थी, इनकी एक बहन भी थी और उनको ये जब रसूलुल्लाह सल्लम ने मिस्र के बादशाह को ख़त लिखा है, मकोकब नाम था उसका, मकोकस, हाँ मकोकस, तो उसने वो ज़ाहरी तौर पर इस्लाम तो कबूल नहीं किया मगर तोहफे के तौर पर जो दो बहनें भेजी उनमें से एक बहन मारिया थी। बस गैर तहजीब की पली ही, वो तो सारी बातें उन पर सादिक आती थी उसी तरह, मगर ये खुद मुसलमान हो गईं और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनसे अज़दवाजी ताल्लुकात इनके इस्लाम की हालत में हुए हैं। और ये अजीब बात है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वो ज़ौजा जो लौंडी थी वो भी मिस्र की शहज़ादी थी और उन्हीं की नस्ल से हज़रत इस्माइल पैदा हुए हैं, तो इसलिए इस मसले को गैर मामूली अहमियत हासिल हो जाती है। इन दो चीज़ों को मिला के देखो तो मालूम होता है एक बाकायदा तकदीर जारी हुई है उस लौंडी के ऊपर, लौंडी का ताम देकर जो पहले लौंडी थी, यहूद और ईसाइयों, ईसाई यहूद ने और नसारा ने ये कहा कि उनकी नस्ल से कोई रूहानी वारिस पैदा नहीं हो सकता। अब देखिए अल्लाह की शान कि किस हैरत अंगेज़ तरीक पर इस वाक़े की तरदीद फरमाई, इस अकीदे की तरदीद फरमाई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक ये फ़ैसला था कि आपके बेटा नहीं होगा, खुदा उसकी हिकमतों को बेहतर जानता है, उसके बावजूद जो एक दिया बेटा वो मारिया के वतन से दिया है, वो भी मिस्री शहज़ादी है और वो इतना बड़ा हो गया कि बतौर बेटे के घरों में घर में खेलता कूदता और मुसलमा बेटे के तौर पर 4.5 बरस तक रहा और जब वफात पाई तो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
लौ आशा लकाना सिद्दीकन नबिया, अगर ये जिंदा रहता तो जरूर सिद्दीक नबी बनता। अब कहेंगे लौंडी के बतन का किस्सा कहाँ गया, वो किस्सा कि लौंडी के बतन से पैदा होने वाला बच्चा ये होता है वो होता है। खुदा ने इब्राहिमी सुन्नत को मोहम्मद रसूलुल्लाह के वक्त में आपकी ज़ात में जारी फरमा दिया, और ख़त्म नबूवत का जो मज़मून था वो भी साथ ही खुल गया। अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह का ग़ुलाम, आपके दीन का ताबे, खुदा के नज़दीक इस बात का अहल हो कि उसे नबूत नबी बनाया जाए, तो हरगिज़ ये बात माने नहीं होगी। चुनांचे बाज़ उलमा ने एक इसी रिवायत का कोई एक और रंग में यूँ बयान फरमाया है कि गोया आपने ये फरमाया कि ये नबी है। क्यों जी, रिवायत है ना ऐसी, हम मुझे इस वक्त हवाला याद नहीं मगर मेरे पास मौजूद है। यानी उसे होता की बजाय नबीउल्लाह कह के फरमाया कि ये नबीउल्लाह है। तो ये वो मज़मून है जो लौंडी के साथ ताल्लुक़ रखने वाला लौंडी की अज़मत को कहाँ से कहाँ पहुँचा देता है, और ग़ुलामी के जाहिलाना तसव्वुर, ग़ुलामी के मुतालिक जाहिलाना तसव्वुरात का कुछ भी बाकी नहीं छोड़ता। अव्वल सबसे बड़ा नबी जो रसूल सल्लम से पहले था वह हज़रत इब्राहिम थे, जहाँ तक हम कुरान करीम के मुताले से समझते हैं, उससे बुलंदतर नबी और कभी कोई नज़र नहीं आया। और उनको जो सबसे अजीम शान बेटा दिया गया है वो लौंडी के बतन से दिया गया है, और वो भी मिस्री लौंडी थी। और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जो बेटा दिया गया वो भी मिस्री लौंडी के बतन से दिया गया, और उसकी शान देखें कि उसी में से रसूल सल्लम पैदा हुए हैं, और रसूल सल्लम के बेटे की वजह से फिर लौंडी को एक और अजमत नसीब हो गई। इतनी आज़ाद औरतें थीं, उनके ज़रिए भी तो खुदा ताला ये बात साबित कर सकता था, मगर चुना तो मारिया क़िबतिया को चुना। बस उम्मीद है इसके बाद हर किस्म के जो मुफस्सरीन के तवहमात हैं उनको बड़ा शरह सदर के साथ अहले इल्म रद्द कर देंगे। वहाँ उन्होंने जो इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया लफ्ज़ लिखा, फिरौन ने अपनी बेटी हाजरा आपकी ज़ौजियत में दे दी। लेकिन जो यहूद रवायात हैं, फिरौन मिस्री है, इसका जो मिस्री होना जो है वो लफ्ज़ फिरौन से धोखे में ना आ जाए। बहस सिर्फ ये चली है कि वो बेटी थी या एक शहजादी थी, इस बारे में इख्तलाफ है। ये भी इख्तलाफ बाज़ों में पाया जाता है। मुसलमान उलमा जैसे कि ये इंसाइक्लोपीडिया के लिखने वाले हैं, ये साबित करना चाहते हैं कि बराह रास्त हज़रत इब्राहिम से उनका निकाह पढ़वा दिया था। लेकिन जो अक्सर रवायात हमें यहूद की कुतुब से मिलती हैं वो ये हैं कि वो लौंडी सारा को दी थी। वो तोहफ़ा जो है हज़रत इब्राहिम को नहीं दिया था, सारा को दिया था, और फिर सारा ने इजाज़त दी या खुशी से इसलिए पेश किया कि उनकी औलाद नहीं हुई थी उस वक्त तक। हज़रत इस्माईल का पैदा होना भी साबित हो गया और ये सारा मसला हल हुआ। ये जो मामूली इख्तलाफात हैं इनका उस मजमून पर कोई गलत मनफी असर नहीं पड़ता जो मैं आपके सामने बयान कर चुका हूँ। और कोई है आया हुआ सवाल? यही है ना। वला मुत्तखिज़ात अख़दान पर मैं बात कर चुका हूँ। अब लौंडी के मुतलिक कुछ और भी अजीब गरीब से मसाइल बन गए हैं। ये ग़ुलाम और लौंडी की जितनी भी तालीमात आपको फुकहा की कुतुब में मिलती हैं उन पर संजीदगी से गौर न करें, क्योंकि वो जैसा कि मैंने साबित किया है
नस्न बाज़ नस्न बाज़ रिवाजात की वजह से कुरानी तालीम को गौर से आंखें खोल कर देखने की बजाय उनको इस्लामी तालीम के तौर पर कबूल कर लिया गया। हज़रत इमाम राज़ी जैसा अज़ीम शान मुफस्सिर भी वो बात कह गया है जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और की उस्वा और कुरान करीम से मुतसादिम हो जाती है, हज़रत इब्राहिम की उस्वा और खुदा ताला की सुन्नत से मुतसादिम हो जाती है। इसलिए इन बातों को खातर में न लाएं। रोलोंडी का रिवाज चूँकि आसानी पैदा कर रहा था और सहूलत थी सबके लिए, इसलिए जब वो रस्मन आ गया नीचे तो फिर उस पर किसी ने आंखें खोलने की ज़रूरत ही नहीं समझी। रस्मी आज़ादी को दीन समझ लिया गया और उस पर जब फिर मसाइल बनाए हैं तो वो हैरत अंगेज तौर पर उलझे हुए और इंसानी फितरत के ऊपर बोझ बन जाते हैं, फितरत उसको कबूल नहीं कर सकती। अब तफ़सीर अल-कुमी में जो मसला लिखा हुआ है लौंडी के मुतालिक, कहते हैं फ़ैज़ा ओसन्ना फ़ैन अतैना बिफ़ाहिशत मुबय्यनतिन फ़अलैहिन्न निस्फ़ु मा अल-मुहसनात मिन अल-अज़ाब। इस आयत में ओसन्ना से मुराद ये है कि जब वो कला बंद हो गई या आज़ाद हो गई या मुसलमान हो गई, उस सूरत में फिर उन पर हद जारी होगी। लेकिन उन पर जो हद जारी होगी वो निसफ होगी, उनका पस मंज़र चूँकि ग़ुलामाना है इसलिए उन पर वैसी सख्ती नहीं की जा सकती जो आज़ाद पस मंज़र की औरत पर होनी चाहिए। इस मज़मून के बाद वो कहते हैं कि इसका फिर किस तरह इतलाक़ होगा। वो कहते हैं इस तरह होगा कि एक दफ़ा जना करे तो उसको निसफ कोड़े, फिर दूसरी दफ़ा करे तो फिर निसफ कोड़े, फिर तीसरी दफ़ा करे तो फिर निसफ कोड़े, फिर चौथी दफ़ा करे तो फिर निसफ कोड़े, फिर पाँचवीं दफ़ा करे फिर निसफ कोड़े, फिर छठी दफ़ा करे फिर निसफ कोड़े, फिर सातवीं दफ़ा करे तो फिर निसफ कोड़े। और कालस साजे को इन्नमा सारा युक्तलो फी सामनते। और फिर अगर आठवीं दफ़ा करे तो फिर उसे कत्ल कर दो। यह हज़रत इमाम सादिक ने मसला बनाया पेश किया हुआ है उनके नज़दीक। मैं तो नहीं मानता कि हज़रत इमाम जाफर सादिक ने ऐसी बात कही हो, मगर वो कहते हैं और उसकी जगह उसकी वजह बयान करते हैं अल्लाह की रहमत। ये अल्लाह ताला की ख़ास रहमत है कि उसने फिर आठवीं दफ़ा के जना पर लौंडी को कत्ल का हुक्म दिया, ताकि अगर आठवीं दफ़ा उस पर पूरी हद लगाई जाती तो आज़ाद औरतों की शान के ख़िलाफ़ थी कि दोनों हद में बराबर हो जाएं। बस अल्लाह का रहम है कि 100 कोड़े की बजाय उसको कत्ल का हुक्म दे दिया। ये इनके रहमतुल्लाह का तसव्वुर है। सिर्फ और कोई दलील ही नहीं, किसी किस्म की कोई कुरानी आयत, कोई किसी किस्म का कोई सुन्नत का हवाला कति मौजूद ही नहीं। बस ये मसाइल जब बन जाएँ तो फिर इंसान की सोचें बहकती चली जाती हैं, अगर ये हो तो फिर क्या होगा, अगर वो हो तो फिर क्या होगा। हज़रत अबू हुरैरा की जो रिवायत रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब है उसका हवाला क्या है, इसी मुस्लिम में है। ये उस आठ वाली बात से मुतसादिम है और वो ये है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लौंडी जना की मुर्तकिब हो तो उसका जना साबित हो जाए तो उसका मालिक उस पर हद नाफिज करे। यहाँ हद नाफिज करे से मुराद वो हद नहीं है जो आज़ाद वाली हद है, मुराद वही है, वह है कि फिर निसफ वाली हद उसके ऊपर नाफिज करे।
और तानो तुष्णि से काम न ले, और अगर फिर करे तो फिर करे तो फिर, अगर तीसरी बार करे तो उसे वो बेच दे, हाँ बालों की बटवी रस्सी के वजह बेचना पड़े, ऐसी फिलौंडी को फिर घर में न रखे और बेहतर है कि उससे फारग हो जाए। ये जो हदीस है इसमें एक और मज़मून भी शामिल हो जाता है जिसको जिससे मुतवज्जे करने के लिए मैंने आपके सामने रखी है। अगर लौंडी जना करती है और दूसरी दफ़ा करती है और तीसरी दफ़ा करती है तो जिससे जना किया है उस पर भी तो हद होनी चाहिए, और उसका कोई जिक्र नहीं मिलता कहीं भी। पर साबित हुआ कि इस्लाम ने जो तहफ़ुज़ात दिए हुए हैं उनमें एक ये भी तहफ़ुज़ दाखिल है कि अगर वो दोनों मुजरमाना हालत में पकड़े जाएं तो फिर हद लगेगी, वरना जो जो ख़ुद अपने जना को तस्लीम करे या उसके बच्चा हो जाए उसको ये हक नहीं है कि किसी और को मुलव्वस करके उस पर भी हद लगवाए। जो पकड़ा गया वो अपने जुर्म का सजावार होगा। तुम्हें सोसाइटी को तजस्सुस का हक नहीं है कि आगे बढ़कर जिनको पर अभी खुदा ने अपने सतारी की चादर डाली हुई है उनको नंगा करते फिरो। बस ये मज़मून इसलिए अहमियत का हामिल है कि इस दौर में बाज़ ज़राए ऐसे साइंसी मुहैया हो चुके हैं जिनसे ये साबित किया जा सकता है। अगर खुदा ताला ने साबित करने की कोशिश को रवा रखा होता तो फिर उनका इस्तेमाल जायज़, और अगर अल्लाह ताला ने इस कोशिश की तरफ तवज्जो ही नहीं दिलाई, ना सुन्नत से साबित है कि ऐसी मामलात में लाजमन छानबीन हुई हो, तो उस सूरत में ये नहीं कह सकते कि इस्लाम चूँकि पहले नाजिल हुआ ज़राए बाद में ईजाद हुए इसलिए कुरान ने ज़िक्र नहीं किया। ये तो अल्लाह ताला की के आलमुल गैब होने की सिफत पर हमला है। बस मेरे नज़दीक इससे कतई तौर पर साबित है कि खुदा ताला की तरफ से एक रहमत और सतारियत का एक पर्दा है जिसको किसी को उठाकर फाड़ने की या घसीट कर अलग करने की कोई इजाज़त नहीं है। अगर ऐसा वाक़या होता है और ख़ुद वो तस्लीम नहीं करता या दोनों ऐसी हालत में नहीं पकड़े जाते कि जिस पर दोनों पर हद लाजिम हो, उस हद तक एक की वजह से दूसरे पर हद नहीं लगाई जाएगी, ना उसको इल्ज़ाम की इजाज़त दी गई है और ना फिर उसके बाद लियान साबित है, इसलिए इस मामले को वहीं ख़त्म कर दिया जाएगा। और औरत को बेचने का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मुराद ये है कि फिर ऐसी लौंडी से फ़ायदा तो तुम दुनिया का उठाते हो मगर गंद ज़्यादा पैदा होगा, तुम्हारे घर का मुआशरा गंदा हो जाएगा, इसलिए इसको छोड़ दो। अभी वक्त है ना उसके लिए, दूसरे एक हिस्सा और भी हमने छेड़ना है ना आज इसमें। बाकी जो रवायात हैं लोगों ने वो अजीब गरीब इकट्ठे कर ली हैं। उन सबको मैं बाकी तफसीरी जो है ना मवाद उसको बेमहल समझता हूँ, और जो अहम काबिल बहस बातें थी वो मैं आपके सामने रख चुका हूँ।
हज़रत मुस्लिम माउद इस बात को तस्लीम नहीं करते कि यहाँ मोसना के लफ्ज़ की वजह से इस्लाम के माने भी दाखिल किए जा सकते हैं इन मानों में कि अगर लौंडी मुसलमान हो तो उसको उस पर आधी हद जारी होगी, अगर मुसलमान नहीं होगी तो आधी हद जारी नहीं होगी। जो जिन उलमा ने यह इस्तेमाल किया है कि मोसना का ये माना कि वो मुसलमान हो वो सिन्ना के अंदर दाखिल है, और मोसनात का लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुआ है लौंडी के ताल्लुक़ में उसमें ये बात दाखिल है, वो अपने इस्तेमाल को बाज़ ऐसी अहादीस से तकवीत देते हैं जिनमें लौंडी का मुसलमान होना साबित नहीं था, यानी साबित नहीं है कि मुसलमान थी, मगर बाज़ दफ़ा आपने हद का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया और बाज़ दफ़ा सिर्फ इजरबू हुन्ना का जो भी लफ्ज़ था कि इसको मारो सजा दो। तो वो ये फ़र्क करते हैं बारीक कि जहाँ जहाँ हज़रत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमान लौंडी देखी वहाँ कुरान के हुक्म के मुताबिक उस पर आधी हद का फैसला जारी फरमाया, जहाँ मुसलमान लौंडी नहीं थी वहाँ महज सजा देना और उसको तकलीफ़ देकर उसको अपनी गलती का एहसास दिलाना इस हद तक ही फैसला रखा है। इसलिए दोनों तरफ की बात मैं खोल रहा हूँ कि ये मसले एक यूँ है और दूसरा यूँ है। बाकी रिचर्ड बेल का तर्जमा है, उसकी कोई ख़ास बात ऐसी नहीं है जो काबिल तवज्जो हो। वैरी को तो मैंने आखिर आज छोड़ ही दिया है, वो ऐसी पागलों वाली बातें करता है और इतने तासुब की कि फिर मुँह से कोई सख्त बात भी निकल जाती है और फिर बाद लोगों के लिए वो सदमे का मुझे बनती है, इसलिए मैं क्या मैं इफ्तलाह में पढ़ता ही नहीं। वैरी को तो आप समझें कि वो कल अदम है, वो इस लायक ही नहीं कि कुरान के जिक्र में अब उसका जिक्र बार बार किया जाए। जो ऐसी पागलों वाली बातें करता है उसको क्या कहेगा आदमी, मुस्लिम स्टेट्स नेवर डिड एनीथिंग वॉलंटरीली टुवर्ड्स एब्जॉल्विंग स्लेवरी। वॉलंटरी नहीं तो ज़बरदस्ती किसने उसे स्लेवरी छीनी थी? कुरान करीम में तो हर जगह स्लेवरी को एबॉलिश करने के वॉलंटरी अहकाम हैं, हर जगह, सिवाय एक हिस्सा किताबत का है जो जिसका क्या कहते हैं उसको, किताबत ही कहते हैं, मुकातबत, जो इस वॉलंटरी से बढ़कर है, और जो वॉलंटरी का जो हुसन है उससे भी ज़्यादा शानदार चीज़ है, वो मैं उसका जिक्र बाद में करूँगा। तो वैरी को तो छोड़ ही दें। रॉडवेल एक लतीफ़ फ़र्क तर्जमे में करता है और उसके नज़दीक ये जो मरवजा तर्जमा है इसी आयत का लौंडियों से ताल्लुक़ में, उसकी बजाय ये तर्जमा ज़्यादा बेहतर है। उसमें वो चूँकि इस्लाम को मालूम होता है बड़ी तहसीन की नज़र से देखता है, इसलिए उसके तर्जमे में हमेशा या अक्सर सूरतों में कोई ऐसी लतीफ़ बात पैदा होती है जो आम मरवजा तर्जमों की कवाहत से वो समझता है पाक है। इसलिए ये दो फ़र्क गौर कर रहा था, मुझे अभी पूरी समझ नहीं आई, मगर जो उसने कहा है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। वो कई जगह कहता है मिस ट्रांसलेटेड ये है और इंस्टेड ऑफ जो होना चाहिए था। तो ये जहाँ जहाँ भी उसने मुआवजे किए हैं बड़े दिलचस्प हैं। कहता है मिस ट्रांसलेटेड ये है एंड हु एवर ऑफ यू इज़ नॉट रिच इनफ टू मैरी फ्री बिलीविंग वीमेन देन लेट हिम मैरी सच ऑफ योर बिलीविंग हैंडमेड्स मेडन्स एज हैव फॉलन इनटू योर हैंड्स एज स्लेव्स। समझे,
वो कहता है इसका असल तर्जमा ये होना चाहिए था, एंड हू सो ऑफ यू कैन नॉट अफोर्ड टू मैरी फ्री बिलीविंग वेमेन, लेट हिम मैरी वट योर राइट हैंड पोजेस, नेमली योर बिलीविंग हैंड मेड। अब ये फ़र्क पता लगा डॉक्टर साहब को कुछ? गौर करेंगे फिर इसको। अक्सर वो अच्छी बात करता है इसलिए इस पर मज़ीद गौर होना चाहिए कि क्या कहना चाहता है वो। सेल इसका इस पर जो नोट देता है वो वही देता है जो बहुत से इमाम राजी ने भी आखिर दिया। एक तरफ कहते हैं वो डिस्करेज कर रहा है अल्लाह ताला, दूसरी तरफ कहते हैं फरमाते हैं मानते हैं कि इसी आयत में आज़ाद और ग़ुलाम औरत के दर्जे की बराबरी का जिक्र है। सेल भी यही कहता है कि बीइंग अलाइक डिसेंडेड फ्रॉम एडम एंड ऑफ द सेम फेथ। और कोई ख़ास इनकी बात नहीं है। वो सेल ये भी कहता है, वजह बताता है कि आदि सजा की वजह यही है कि द रीज़न ऑफ दिस इज़ बिकॉज दे आर नॉट presume to have had so good an education, कि उनकी चूँकि उनका तालीमी पस मंज़र वैसा नहीं है अच्छा, इसलिए इस्लाम ने उनको सहूलत दी है। अब ओ मामलकत ऐमानुकुम की बहस रह गई है इस हिसाब से ताल्लुक़ में, जितना भी वक्त मेरा ख्याल हो जाएगा इसके अंदर। बहुत सी जगह कुरान करीम में माँ मलकत ऐमानुहुम की बहस में या लौंडियों की बहस में शादी पर ज़ोर दिया है, और पता ये चलता है कि शादी करना ज़रूरी है। बाद आयतों से इसके बरक्स नतीजा नज़र आता है, इसलिए उलमा की आरा बट गई हैं इस मामले में। जो मेडिवल यानी अज़मन वस्ता के उलमा हैं वो तो तकरीबन तमाम तर मुत्तफ़िक़ हैं इस बात पर कि लौंडी से ताल्लुक़ अज़दवाजी ताल्लुक़ कायम करना जायज़ है, और वो माँ मलकत वाली लौंडी यानी जंग में काबू आई हुई औरतें जिनके खावंद हों या ना हों, जो अपने मुल्क से काटी गईं, उन पर इस इजाज़त को महदूद नहीं करते। बल्कि चूँकि लौंडियाँ तजारती तौर पर उस ज़माने में आम हो गई थीं, इसलिए हर लौंडी पर इसका इतलाक़ करते हैं। बस दो किस्म की जो आयात हैं वो मैंने इकट्ठी आपके सामने इकट्ठी पेश करता हूँ, ताकि आपके मामले में आपके जहन में कोई उलझन बाकी न रहे कि कुरान करीम का क्या मंशा है। बाज़ ऐसी आयात हैं जिनसे साफ पता चलता है कि जंग के ज़रिए जो और लौंडियाँ आती हैं और तकसीम होती हैं, जो घरों में रहती हैं, उनके साथ अज़दवाजी ताल्लुक़ की इजाज़त है और शादी के बग़ैर इजाज़त है। क्योंकि अगर उनको इजाज़त ना दी जाए तो फसाद फैल जाएगा सारे मुआशरे में, और वो औरतें जो पाबंद नहीं हैं किसी चीज़ की, वो मोसना नहीं हैं किसी पहलू से भी, वो खुद अपनी निगरान भी नहीं रहेंगी, और इब्तला दोनों तरफ आएगा, मर्दों पर भी और औरतों पर भी। और अगर ये कहा जाए कि शादी ज़रूरी है तो फिर उन बीवियों पर के हक पर असर पड़ेगा जो खामदों से राज़ी, खामद उनसे राज़ी, और उसके बावजूद अगर लौंडी की खातिर कि वो आवारा ना हो जाए या माशरे को ख़राब ना कर दे, खावंद को मजबूर किया जाए कि वो उससे ज़रूर शादी कर ले, तो बीवी की हक तलफी है ये इन मानों में कि फिर वो हकूक़ में बराबर हो जाएगी। क्योंकि जैसा कि मैंने बताया है, लौंडी जब भी शादी करती है तो मोसना बन जाती है और वो हकूक़ में बाकायदा शरीक हो जाती है। यहाँ सजा याफ्ता औरतें हैं,
ऐसी कौम की औरतें हैं जिनको कौमी तौर पर सजा दी गई है, क्योंकि वो आपकी आज़ादी छीनने निकले थे और आपसे वो सलूक करते थे या करते हैं जो उस सलूक से कहीं बदतर है जो इस्लाम रवा रखता है। इसलिए इसमें कोई गैर मुनसिफाना बात नहीं और ऐन बरहक हुक्म है। इसलिए ऐसी आयात का इनकार मुमकिन ही नहीं है जो वाज़ह तौर पर इन शरायत के साथ मालिक के अपने लौंडी से अज़वाजी ताल्लुकात की इजाज़त देते हैं। ये मेरा मसलक है। लेकिन आम लौंडियाँ जो फिर बिकती फिरती हैं उन पर यह मज़मून साज़िश नहीं आता, उनके मुतालिक और आयात हैं और इनमें भी जहाँ शादी के का मामला है वहाँ ये मज़मून है कि अगर से तुम्हारी तुम मालिक हो लेकिन ये बेहतर है कि इनकी शादी की राह में रोक न बनो। अगर कोई मुसलमान शादी पर आमादा हो तो फिर खुशी के साथ इनको रुख्सत करो और इनकी शादी करो ताकि इनका अपना घर आबाद हो। यह है अमूमी तासुर मेरा कुरान करीम की मुतलका आयात के मुतालिया से। अब मैं दो हिस्सों की मैं जो आयात में रखी हुई हैं वो आपके सामने रखता हूँ। पहली, मा कान नबीन अन यकून लहू असरा हत्ता युस्कन फिल अर्द तुरीदून अर्द दुनिया। हर नबी के लिए खुदा ने यह दस्तूर बनाया था कि शदीद खुरेजी के सिवा किसी आज़ाद इंसान को ग़ुलाम नहीं बनाना। बस ये वो मज़मून है मामलकत का जिस पर मैं पहले भी रोशनी डाल चुका हूँ। दूसरा, वल मोसनात मिन निसाए इल्ला मामलकत अमानुकुम। इसमें जो औरतें महरम हो जाती हैं और उनसे निकाह जायज़ नहीं रहता उसमें वल मोहसनात मिन निसाए इल्ला मा मलकत अयमानुकुम में सिर्फ इतना मज़मून है दरअसल कि वो जंग के नतीजे में तुम्हारे अहकाम के नीचे आई हुई औरतें शादीशुदा भी हों यानी पहले उनकी शादी हुई हो, यानी कि अब शादी करा दो तो फिर तुम्हारे लिए जायज़ है, जो पहले से शादीशुदा हैं क्योंकि जंग ने उनकी शादी का ताल्लुक गैर कानूनी बना दिया और ख़त काट दिया इसलिए उनसे भी तुम शादी कर सकते हो। ये इस आयत में मज़मून है। तीसरा है, वान के हुलयामा मिनकुम व सालहीना मिन इबादिकुम व इमाएकुम इन यकूनु फ़ुक़रा युग्निहिमुल्लाह मिन फ़ज़लिही वल्लाहु वासिउन अलीम। व अनकिहुल अयामा मिनकुम, तुम अपने में से बेवाओं से शादियाँ करो। व सालहीन मिन इबादिकुम व इमाएकुम, और अपने ग़ुलामों से और लौंडियों से जो नेक हैं उनसे भी शादियाँ करो। यहाँ मा मलकत अमानुहुम की बजाय इबादिकुम व इमाएकुम का मज़मून है, जो रोज़मर्रा के आम ग़ुलाम और आम औरतों से ताल्लुक़ रखता है। इसलिए यह फ़र्क क़ुरान करीम ने करके दिखा दिया है, आम इबाद और आम इमाद जो भी हैं उनके साथ महज ग़ुलामी और मलकियत के रिश्ते की बिना पर वो तुम्हारे लिए जायज़ नहीं हो जाते, उनके मुतलिक निकाह करो उनके साथ। और ये तालीम बिल्कुल खुल जाती है और पहले से इसको फ़र्क करके दिखाती है पहली तालीम से। वल यस्ताफ़िफ़िल्लज़ीना ला यजिदूना निकाहन, जो निकाह नहीं कर सकते वो इफ़त इख्तियार करें। ये क्यों नहीं कुरान ने कह दिया उनके लिए वैसे ही जायज़ हैं, निकाह नहीं कर सकते तो फिर रोक क्या है, जायज़ तो है ही। फरमाया जो निकाह नहीं कर सकते वो इफ़त इख्तियार करें, और जहाँ मामलकत अमानुहुम के मुतलिक वाज़ह इजाज़त है जिसके जो मैं समझता हूँ कि उसके पहले मैंने ज़िक्र किया है उससे कोई और माना निकाला जा ही नहीं सकता, वो ये आयात हैं। एक सूरह अल मोमिनून, वल्लज़ीना हुम लिफुरूजहिम हाफिज़ून,
और वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, इल्ला अला अज़वाजहिम, सवाए अपनी बीवियों के, ओ मा मलकत अयमानुहुम, या उनसे ताल्लुक में जो उनके नीचे दाहिने हाथों के नीचे आईं, यानी जंगी कैद में, जिनका जिक्र मैं पहले कर चुका हूँ। अब इसमें ओ के लफ्ज़ ने इस बात की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी कि या वो जिनसे तुम निकाह कर लो, अगर निकाह कर लोगे तो फिर वो अजवाज में आ जाएंगी, और बस अगर निकाह ना भी करो यानी अजवाज में ना भी दाखिल हों तो जंगी कैद ने उस वक्त तक जब तक ये सूरत हाल है तुम्हारे लिए जायज़ हैं। हज़रत मुस्लिम मौऊद जो पहले मसलक के कायल हैं बड़ी सख्ती से कि आम तौर पर ग़ुलाम होने से अज़वाजी ताल्लुकात की इजाज़त नहीं मिलती, इन आयात में इस बात को तस्लीम फरमाते हैं, कहते हैं सवाए उनके जिनको कोई छुड़ाए ना, वो तुम्हारे ऊपर पड़ी हुई हैं। ये वो इस्तिस्नाई तालीम है जो इस ताल्लुक़ में बयान फरमाई गई। दूसरी जगह सूरह अल मारिज में आयात 30-32 फरमाया, वल्लज़ीन हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, और वो लोग जो अपने शर्मगाहों के लिए की हिफाज़त करने वाले हैं, इल्ला अला अज़वाजहिम ओ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम ग़ैरु मलूमीन, अगर निकाह के बाद मुराद होती तो फिर ग़ैरु मलूमीन की क्या बहस हुई है, उन पर कोई मलामत नहीं। जो जंगी कैदी औरतों से उन हालात में जिनके ऊपर कुरान रोशनी डाल चुका है ताल्लुकात कायम करते हैं, उन पर कतन कोई हरफ नहीं है। हाँ फमन इब्तगा वराज आले का फौलाए का मुरादून, हाँ जो इसके सिवा और जगह भी तजावुज करते फिरते हैं वो ऐसे लोग हैं जो खुदा के नज़दीक ज़्यादती करने वाले हैं। बस इसके साथ ये मज़मून इस आयत का जो मुख्तलिफ पहलुओं से अहम था वो मैंने आपके सामने पेश कर दिया। अस्सलामु अलैकुम।